तो मेरा पूर्व बॉयफ्रेंड रोहित है। ये तुम्हारा बेटा है? हाँ, तो तुम्हें क्या? पिया, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। मुझे जाना है। अरे सुनो तो सही। पिया, ये बच्चा तुम्हारा है। तुमने अपनी शादी में मुझे क्यों नहीं बुलाया? मेरी शादी नहीं हुई है। अच्छा, समझी। खैर, कल हमारा कॉलेज रियूनियन है, जरूर आना। पर तुम्हें आना ही पड़ेगा। मैं तुम्हें लोकेशन टेक्स्ट कर दूंगी। गाइस, कुछ पता चला? पढ़ाकू पिया एक बच्चे की माँ बन गई है। भूख लगी है। देती हूँ। अरे सामान वाला थैला। तुम्हारी भूलने की आदत अब भी गई नहीं। शुक्रिया। रोहित, कल कॉलेज का रियूनियन है, तुझे आना ही पड़ेगा। देरी के लिए माफ कीजिएगा। ये तुम्हारा बेटा है? यकीन नहीं हो रहा। इस बच्चे का पिता है भी कि नहीं? हंसो मत दोस्तों, एक अकेली माँ होना बहुत मुश्किल होता है। मैं तुम्हारा दर्द समझ सकती हूँ पिया। एक सिंगल मदर होने में क्या बुराई है? ये क्या? चुप रहो, मुझे तुम्हारी मदद करने दो। रोहित, तू तो हमेशा पिया को ही सपोर्ट करेगा। एक माँ अकेले भी अपने बच्चे का ध्यान रख सकती है। अब तुम तो यही कहोगे। वैसे बता दूं, ये मेरा बेटा नहीं, मेरा भांजा है। मम्मी के पास जाना है। तू प्लीज रॉकी का कुछ दिनों के लिए ध्यान रख ले। मेरी एक बहुत जरूरी मीटिंग है। पर मैं कैसे? मतलब ये पिया का बेटा नहीं है? चलो बेटा। पिया, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें गलत समझा। मैं तुम्हें ऐसे ही माफ नहीं करने वाली। मिस पिया, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? अरे, मासी माँ की शादी होगी।